गाइस, तो हम आज आ चुके हैं प्लम्बर के काम करने। तो अभी देख सकते हैं गाइस, इतना हम तोड़ चुके हैं छेनी हथौड़ी से। तो हम काफ़ी ज़्यादा थक चुके हैं। हमारी सबसे हेड मिस्त्री है, वो आएंगे इसको तोड़ने। ये देख सकते हैं, सबसे हेड मिस्त्री हमारा है। देखिए, अभी तक लाइट नहीं दिया है, मशीन रखा हुआ है और छेनी हथौड़ी से वो काम कर रहे हैं। ये देखिए, अभी थक चुके हैं। दूसरा हेल्पर आ चुका है, ये देखो तोड़ रहा है, अभी कितना आसान से तोड़ रहा है गते गते। ये देख सकते हैं गाइस, लाइट दे चुका है, अब मशीन चलने लगा। ये देख सकते हैं आप, ये कटर मशीन से काम होने लगा, क्योंकि ताकि रड आ गया था बीच में कि पैप अच्छे से बैठ नहीं रहा था हम लोग का। उधर देखिए, घर के मालिक लोग देखने आ चुके हैं हम लोग को, हम लोग कहाँ कहाँ कटिंग कर रहे हैं।